हेलो हेलो दोस्तों, मैं अमित भरत आपसे एक बार फिर, अगर आपको खांसी ज़्यादा आ रही है, गले में खरखराहट होती है खांसी के कारण, तो मैं अब आपको एक ऐसा चमत्कारिक तरीका बताऊंगा जिससे कि आपकी खांसी 2 मिनट में दूर हो जाएगी। और आपको इसके लिए ये डाबर कंपनी का सीतोफलादी चूर्ण, ये खांसी के लिए बहुत असरमंद दवा है। इससे खांसी से आपको राहत मिल जाएगी। ये डाबर कंपनी का है। ये आयुर्वेदिक औषधि संगरगंधा संहिता माध्यम खंड अध्याय 6 है। इसको यूज करने से आपकी खांसी 2 मिनट में दूर हो जाएगी। ये अपने आसपास की मेडिसिन या मेडिकल स्टोर में ही उपलब्ध है। आप इसे यूज करके देखिए। अगर आपको इससे खांसी से राहत न मिले तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर रिप्लाई करें। फिर मैं आपको इसके लिए दूसरा तरीका बताऊंगा जिससे कि आपको भी राहत हो और हमें भी राहत हो। प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। ये अगर आपसे फिर लेता हूँ।